नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल शॉपिंग एडवाइस में। दोस्तों इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं इस वेपराइजर को। ये जो वेपराइजर है डॉक्टर्स चॉइस का 3-in-1 वेपराइजर है। कई सारे इसके मल्टीपर्पज यूज हैं, तो कैसे इसको यूज करना है, कैसे क्या इसके बेनिफिट है, किन लोगों को यूज करना चाहिए, सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों इसी करते हैं अनबॉक्सिंग। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं इस तरीके से ब्रांडिंग है डॉक्टर्स चॉइस 3-in-1 वेपराइजर, और इसके साथ आपको एक मास्क भी फ्री में मिलेगा। अगर मेन फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर फीचर्स आप लोग देख पा रहे होंगे, और यहाँ पर रेट की बात करें तो 599 पड़ा हुआ है, लेकिन ये आपको 300 या 350 के आसपास मिल जाएगा। बेस्ट बाइंग जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। और यहाँ पर हाईलाइट किया गया कि आपको टैप वाटर ही यूज करना है, जो मिनरल वाटर होता है या आरओ वाटर होता है वो आपको यूज नहीं करना है। सर्दी खांसी साइनस या ब्रोंकाइटिस या और भी कई सारी चीजों में आपको रिलीफ देगा। तो कंप्लीट इसकी डिटेल्स हम आपको इसी वीडियो में देंगे। अब इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो कई सारी चीजें मिल जाएंगी। यहाँ पर हमने इसको ऑफलाइन मार्केट से खरीदा हुआ है, आप लोग इसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये 3-4 चीजें आपको इस बॉक्स में मिलेंगी। इसको हम साइड कर देते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये इसमें बेसिकली ये इसका पूरा आइटम है यहाँ पर। ठीक है, ये आपकी होती है मेन यूनिट, और इसके साथ ये 3 अटैचमेंट मिलते हैं। ठीक है, ये आपका होता है फेशियल स्टीमर के लिए, और ये होता है आपका नजल स्टीमर होता है जो नाक में ऐसे आप लोग यूज कर सकते हैं। मैं भी आपको लाइव डेमो दिखाऊंगा। और ये एक अटैचमेंट आपको और मिलता है साथ में। दोस्तों ये है आपकी मेन यूनिट। यहाँ पर आप देखेंगे तो पानी के लेवल के लिए यहाँ पर मिनिमम और मैक्स लिखा हुआ है, यानी मिनिमम इतना पानी रखना है आपको, मैक्सिमम इतना रखना है। आप अपने जरूरत के अनुसार पानी रख सकते हैं। ओपन करने के लिए यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जस्ट आपको क्या कर देना, ऐसे टैप कर देना, मतलब निकाल लेना है इस तरीके से। ये आपका मेन कंटेनर हो गया पानी भरने के लिए, और ये पूरी इसकी मशीन है, ज्यादा इसमें कुछ भी नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर ये लगभग 1 मीटर या 1 यार्ड की जो आपके पास ये पावर केबल दी गई है। ठीक, बात करते हैं अगर इसके मटेरियल की, तो मटेरियल काफी अच्छा लग रहा है, मजबूत लग रहा है यहाँ पर। अब दोस्तों इसको यूज कैसे करना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको इसको निकाल लेना है, यहाँ से अलग कर देना है ऐसे। अब यहाँ पर आपको पानी भरना है, पानी इतना भरना है जो यहाँ पर मिनिमम मैक्स दिया गया है, इसके अंदर ही आपका पानी का लेवल होना चाहिए। ठीक है, कभी भी आप ऐसे मत कर देना कि इसको पहले आप इसको बोर्ड पे लगा दो, बटन ऑन कर दो, इसके बाद यहाँ पर पानी भरो। इससे 2 नुकसान है। पहली बात तो ये जो मशीन यहाँ पर लगी है, अगर आप इसमें पानी नहीं डालेंगे तो जल भी सकते हैं। दूसरा आपको यहाँ पर करंट वगैरह भी लग सकता है, तो इस चीज को आप लोग ध्यान से समझिएगा। तो मैं यहाँ पर पानी डाल देता हूँ, इसके बाद फिर दिखाता हूँ आपको। दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने बिल्कुल बीचों बीच निशान से पानी भर लिया है, यानी मिनिमम के ऊपर और मैक्स से नीचे है। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो मशीन है इसको आपको लगा देना इस तरीके से। अब ये जो प्लग है आपको पावर सोर्स में लगा देना है और स्विच ऑन कर देना है। अब दोस्तों सबसे पहले इस बड़े वाले अटैचमेंट को यहाँ पर हम लगा देते हैं, इसका आपको लाइव डेमो दिखाते हैं, इसके बाद दूसरे वाले का दिखाएंगे। दोस्तों जैसे प्लग लगाएंगे मुश्किल से 1 मिनट के अंदर यहाँ से आपको स्टीम निकलनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर आपको अपना जो फेस है वो इस तरीके से आपको ऐसे ले जाना है। ठीक है, यानी जितना आप एडजस्ट कर पाए, जितना बर्दाश्त कर पाए, उस हिसाब से आप अपने फेस रखिएगा ताकि आपकी स्किन जले वगैरह नहीं। ठीक है, ज्यादा आप पास में ले जाएंगे तो स्किन आपकी जल भी सकती है। और अगर आपके पास कोई कपड़ा वगैरह है तो कपड़ा वगैरह ओढ़ लीजिएगा, तब करिएगा तो ज्यादा आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। ठीक है दोस्तों, ये आपको अटैचमेंट तब यूज करना है जब आपको पूरे फेस को स्टीम देना होता है। खासकर जो लड़कियां होती हैं ब्यूटी के लिए इसका ज्यादा उपयोग करती हैं। इससे जो ब्लैक हेड्स होते हैं, पिंपल्स होते हैं, जो ड्राई स्किन होती है वो सब निकल जाती है। तो ब्यूटी के लिए भी आप यूज कर सकते हैं इसको, और जो कोरोना महामारी चल रही है उसके लिए भी आप लोग इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि आखिर चेहरे पे जाएगी तो नाक पे तो ऑटोमेटिक जो स्टीम है वो जाएगी। तो ये दोनों तरीके से हेल्प करते हैं। खांसी जुकाम हो या गले में खराश हो, ब्रोंकाइटिस हो या और कोई समस्या हो श्वास संबंधित, तो उसके लिए आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों ये दूसरा अटैचमेंट है, इसको हम लगा करके यहाँ पर यूज करके आपको दिखा देते हैं। ये जो
अटैचमेंट स्पेशली नाक के लिए बनाया गया। जब आपको सिर्फ नाक में ही स्टीम लेनी है तब आप इसका यूज कर सकते हैं। इससे दोस्तों जो स्टीम निकलेगी थोड़ा सकरी निकलेगी और आपको ऐसे नाक यहाँ पर ले जाना जितना आप उसकी भाप का टेम्परेचर एडजस्ट कर पाए, बर्दाश्त कर पाए, उस हिसाब से आपको इसको अपने नाक को रखना है और सांसें लेना है। यानी नाक से सांस लेना है और मुंह से निकाल देना है, फिर नाक से लेना है, मुंह से निकाल देना है। दोबारा के प्रोसेस में आप मुंह से सांस लेंगे और नाक से निकाल देंगे। कम से कम आप ये 5 मिनट तक इसको आप लोग कर सकते हैं। अब दोस्तों जो तीसरा अटैचमेंट है इसको भी यूज करके देख लेते हैं। सिंपल सा ये स्पेशल अटैचमेंट है। इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सिर्फ एक ही होल है दिया गया है, यानी यहाँ से जो स्टीम निकलेगी बिल्कुल वो स्ट्रेट निकलेगी। इसका कई तरीके से उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। पहला उपयोग तो ये, अगर आपने चेहरे पर फेस पैक वगैरह लगा लिया है और वो सूख गया है तो उसको आप इस स्टीम के जरिए उसको आप लोग वेपराइज कर सकते हैं। तो एक उपयोग ये हो जाएगा। दूसरा, आप इससे जैसे आप अभी तक स्टीम ले रहे थे वैसे इससे भी आप लोग स्टीम ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेट आती है। इसमें क्या होता है, जो वो आपकी स्टीम फैल जाती है, इसमें जो स्टीम होती है स्ट्रेट आती है, तो इसको भी आप उस तरह से भी यूज कर सकते हैं। और तीसरा ये है कि ठंडियों में जैसे आप लोग घरों में रूम हीटर वगैरह चलाते हैं तो जो कमरे की वायु होती है, वहां की हवा होती है, वो ड्राई हो जाती है। इससे जो आपकी स्किन होती है वो ड्राई हो जाती है। तो उस टाइम आप इसको चला करके रख सकते हैं। तो एज ए ह्यूमिडिफायर भी आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। तो इसके मल्टीपर्पज यूज है, जैसे आपको यूज करना उस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि ये जो वेपराइजर हमने ऑफलाइन मार्केट से खरीदा है, लेकिन अगर आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो इसी तरह का जो सेम वेपराइजर है उसका जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। ब्रांडिंग पे मत जाना, जो क्वालिटी उस दोनों की सेम है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। और इसको जो बच्चे हैं वो भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जब भी बच्चे यूज करें उस समय गार्जियन का सामने होना बहुत जरूरी है। ऐसा मत करिएगा कि आप लोग बच्चों को खुद से अपने मन से स्टीम लेने को कह दें। बच्चे ले सकते हैं बशर्ते आप उनके सामने मौजूद रहें और जो सारा सेटअप वगैरह आप खुद करें, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।